यह महिला अपने बच्चों को एक सुरक्षित जगह पर ले जा रही होती है कि तभी अचानक इसके पैर से एक स्टील का वायर खिंच जाता है, जिससे कुछ कांच की बोतलें आपस में टकराना शुरू हो जाती हैं। उन बोतलों की आवाज सुनकर ये सब घबरा जाते हैं और यहाँ से भागने लगते हैं। उस जगह पर भागते हुए लड़के का पैर एक ट्रैप में फंस जाता है, इसलिए दर्द से चिल्लाने लगता है। लेकिन ये महिला उसके मुंह पर हाथ रख देती है, क्योंकि यहाँ पर हर जगह मॉन्स्टर है। अगर लड़के ने आवाज की तो ये सब मारे जाएंगे। महिला उस ट्रैप को हटा देती है, लेकिन एक मॉन्स्टर ने लड़की की आवाज सुन ली थी, इसलिए वो उन्हें मारने के लिए वहाँ आ जाता है। इस लड़की के पास एक ट्रांसमीटर होता है, जिसकी आवाज से वो मॉन्स्टर कमजोर होने लगता है। इसका फायदा उठाते हुए वो महिला उस मॉन्स्टर को अपनी बंदूक से शूट कर देती है। अब ये किसी बड़े खतरे से अनजान होकर खाली पड़े खंडर की ओर भागने लगते हैं। उसी समय एक आदमी उस खंडर से बाहर निकलकर महिला के बच्चों को पकड़ लेता है। यह आदमी उस महिला के मुंह को दबाकर उसे आवाज न करने का इशारा देता है। अगले ही पल जब ये दोनों ऊपर की ओर देखते हैं तो इन्हें दीवार पर एक मॉन्स्टर दिखाई देता है, जिसे देखकर ये सब लोग भागने लगते हैं। लेकिन मॉन्स्टर इनकी सोच से ज्यादा फुर्तीला और तेज होता है। ये इनके पास जल्दी ही पहुंच जाता है। ये आदमी सभी को एक तहखाने में कुदा देता है, जहाँ इन सबकी जान बच जाती है। ये आदमी इस महिला को कहता है कि हम सभी यहाँ नहीं रह सकते,